असल वरम्बरक आज सरजमीन पल्कल के अंदर अजीम शख्सियात से हमारी मुलाकात हुई इसमें हमारे बागलकोट ज़िले की माइनॉरिटी की मुसलमानों की आन बान शान और अंजुमन इस्लाम कमेटी के प्रेसिडेंट और एम आई एम के माजी चेयरमैन दे के हमारे दरमियान मौजूद हैं अब अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क के अंदर अभी लोकसभा के दूसरे मरहले के इलेक्शन कल सुबह होने वाले हैं मैं जनाब अलहाद उस्मान गनी काजी साहब उस्मान गनी उमनाबाद से मैं बड़े अदब एहतराम के साथ गुजारिश करता हूँ आज हमारे कोलमा कराम का ज़िम्मेदारों का इस सियासी और वोटिंग की बेदारी के लिए एक वफ सरजमी इनकम को आया था तो हमारे दरमियान यहाँ के असीम शख्सियत जना बा काजी साहब और अंजुमन के तमाम अरकान जिम्मेदार यहाँ पर मौजूद हैं और हमारे साथ हमारे दोस्त जना कलाकी साहब अब्दुल अब्दुलजबार कलाकी साहब और काशि मनी गोदे साहब हमारे एक गैर मुस्लिम भाई संगन्ना काका ये हमारे साथ आए थे मैं जनाब उस्मान गनी अलहाज उस्मान गनी हमनाबाद से बड़े अदब के साथ गुजारिश करता हूँ हमारा एक छोटा सा चैनल है अबू शमा काजी के नाम से जिसके अंदर कई सियासी लोग कई कराम कई दानिशमंद हमारा कई जर्नलिस्ट इसके अंदर जुड़े हुए हैं आप आपसे मैं गुजारिश करता हूँ जिले बागलकोट के और पूरे सूबे कर्नाटक के और पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ इलेक्शन कल होने वाले हैं उसके मुताबिक आप हमारे नाजरीन को और हमारे ज़िले के तमाम लोगों आवाम को आप अपने तरफ से क्या मैसेज क्या पैगाम देना चाहते हैं एक बातें पेश करें असलकम वरक आदरणीय गौरवान्यता कर्नाटक राज्योलह ನಿನ್ನೆ ತಾನೇ ರಾಜ್ಯದ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳಂಥ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯನವರಿಗೂ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದಂಥ ಡಿ ಕೆ ಶಿವಕುಮಾರ್ ಅವರಿಗೂ ನಮ್ಮ ಸ್ಥಳೀಯ ಶಾಸಕರನ್ನು ವಿಜಯನಂದ ಕಾಶಪ್ನವರ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಎಪ್ಪತ್ತಾರು ಜನರ ಒಂದು ನಿಯೋಗ ಬಾಗಲಕೋಟೆಯಲ್ಲಿ ಭೇಟಿಯಾಗಿತ್ತು ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು ಐದು ತಿಂಗಳಿಂದ ನಡೆದಿರುವಂಥ ನಮ್ಮ ಹೋರಾಟ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕಾಲೇಜ್ ಇಲ್ಲದಿರುವಂತಹ ಉರ್ದು ಮೀಡಿಯಂ ಕಾಲೇಜನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು ಟು ಬಿ ಯಥಾಸ್ಥಿತಿಯಾಗಿ ಮುಂದಿನ ನಡೆಸಿಕೊಂಡು ಹೋಗಬೇಕು ಎನ್ನುವಂಥ ಬೇಡಿಕೆಯನ್ನು ರಾಜ್ಯದ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳಾದಂಥ ಶ್ರೀಮಂತ ನಾಯಕರಂತ ಸನ್ಮಾನಿಸಿ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯನವರು ಒಪ್ಪಿಕೊಂಡು ಚುನಾವಣೆ ನಂತರ ಇದೇ ಆಶ್ವಾಸನೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅದಕ್ಕಾಗಿ ರಾಜ್ಯದ ಈ ಮುಸ್ಲಿಂ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ಸುಮ್ಮನೆ ವಿನಂತಿಸಿಕೊಡ್ತಾನೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯನವರ ಪಕ್ಷವನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ವಿನಂತಿ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನನ್ನ ಮಾತುಗಳನ್ನು ನಿಂತೇನೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು